सो दोस्तों हम जा रहे हैं नीरज जी का फ़ोन लेने, जो कि हमने रिपेयरिंग के लिए नूरवाला रोड पे जो है मुकेश भाई के पास रिपेयरिंग के लिए दिया था। तो चलिए फाइनली बन गया है, चल के लेके आते हैं। अभी रास्ता भूल गए हैं तो गली में भटक रहे हैं आप देख। तो गाइस फाइनली फ़ोन हमें मिल गया, दिखाते हैं। भैया फ़ोन था हमारा, रिपेयर हो गया। पुरानी सिम उम डाल रहे हैं, अब नंबर वंबर अपना सेट करेंगे। ये हमारे मुकेश भैया हैं, मित्र हैं हमारे, इन्हीं से मतलब फ़ोन रिपेयर यहीं से हुआ है। तो फाइनली मिल गया फ़ोन।